గుడ్ ఈవినింగ్ ఫ్రెండ్స్, వెల్కమ్ టు మై ఛానల్ విజ్ఞాన్శాల. అండ్ టుడే ఐఎమ్ గోయింగ్ టు డిస్కస్ నెక్స్ట్ టాపిక, దట్ ఈస్ లిమిట్స్. జస్ట్ బిఫోర్ దిస్ టాపిక్ ఐ డిస్కస్ ద టాపిక దట్ వాజ్ ఇండిటర్మినేట్ ఫార్మ్, అండ్ ఐ టోల్డ్ యూ దట్ దట్ ఈస్ వెరీ మచ్ రిక్వైర్డ్ టు ఫర్ దిస్ టాపిక లిమిట్స్. టు అండర్స్టాండ్ లిమిట్ యాక్చువల్లీ ఇండిటర్మినేట్ ఫార్మ్స్ are actually required to understand this topic. Actually, kya hai limit ka jo topic hai, limit ke liye maine jaise pehle bataya tha ki indeterminate forms. So actually mein kya hota hai, jin points par koi function ki value determine nahi hoti, un points par hum limit find karne ki koshish karte hain. For any particular point, if the function doesn't have any particular value, at that point we try to find some value nearby that exact point. Here you can see I have taken a function f x equal to x square minus 4 upon x minus 2, and I am trying to find the value of the function at x equal to 2. Just to, I told you before I start, I am just going to discuss an informal approach. I am not going to the definition of limit. Actually, the major problem is that the definition hai limit ki, wo badi ajeeb si tedious type si definition hai. वो एप्सिलॉन लैम्डा वाली जो वो है डेफिनेशन, तो मैं उसको डेफिनेशन को डिस्कस नहीं कर रहा, मैं इसके इनफॉर्मल अप्रोच डिस्कस करूँगा. लिमिट क्या है, क्यों रिक्वायर्ड होती है, क्या चीज़ है, वो डिस्कस करने के बाद फिर अपन डेफिनेशन पे आएंगे. सो अगेन जस्ट आई एम गोइंग टू स्टार्ट. एफ एक्स इक्वल टू एक्स स्क्वायर माइनस फोर अपॉन एक्स माइनस टू, हियर इज अ फंक्शन एंड आई एम ट्राइंग टू फाइंड द वैल्यू ऑफ द फंक्शन एफ एक्स एट एक्स इक्वल टू टू. नाउ यू सी द एफ टू, आई हैव रिटन हियर एफ टू इज टू स्क्वायर माइनस फोर upon 2 minus 2, and this is 4 minus 4 upon 2 minus 2. So obviously the numerator is 0 and as well as the denominator is also 0, so this becomes 0 upon 0 and this is an indeterminate form. So kya hua, jab function ke andar x equal to 2 par uski value find karne ki maine koshish ki, to ye 0 upon 0 means indeterminate form ho gaya. So means particular point jo x equal to 2 hai us par function ki value nahi hai, find kar sakte indeterminate form ho gayi. Ab main baat karu, maine thoda sa isse जस्ट पहले 2 से थोड़ा सा कम लिया, 0.1 में लेफ्ट में गया उसके, और मैंने एफ ऑफ 1.9 फाइंड करने की कोशिश किया. एफ ऑफ 1.9, सो इट फाइंड दैट एफ ऑफ 1.9 इक्वल टू 1.9 टू द स्क्वायर माइनस 4 अपॉन 1.9 माइनस 2, एंड दिस बिकम्स 3.6 अपॉन माइनस 4 अपॉन माइनस 0.1, एंड दैट इज माइनस ऑफ 0.39 अपॉन माइनस 0.1, एंड दिस इज इक्वल टू 3.9, व्हिच इज नॉट एन इंटरमीडिएट फॉर्म. So obviously we can say that the value of the function at x equal to 2 is not possible to find, but at x equal to 1.9, just before 0.1 left to the point x equal to 2, जिस point पर particular पे अपन बात कर रहे थे, उस point पे function की value नहीं है, लेकिन उसका 0.1 अगर distance हम left में जाएं, तो वहाँ function की value define है, that is 3.9. Similarly, if we try to find the value of the function just next to x equal to 2, x equal to 2 के just next, means इसके right side में 2.1 पे, जहां भी x equal to 2 था उस पर्टिकुलर पॉइंट पर वो वैल्यू फाइंड नहीं हो रही थी, यहां पे तो 0.0, लेकिन जब इसके थोड़ा सा लेफ्ट में मींस 1.9 पे मैंने फाइंड किया, तो यहां पे वैल्यू आई 3.9. सिमिलरली मैं थोड़ा सा राइट में जाता हूं और मैं 2.1 पे वैल्यू फाइंड करने की कोशिश करता हूं. f of 2.1, 2.1 पे भी वैल्यू निकलती है 4.41 minus 4.1, and this is equal to 4.1. So यहां पे भी वैल्यू है, 2.1 पे वैल्यू है 4.1. एग्जैक्टली 2 पे तो इंडिटरमिनेट फॉर्म था, लेकिन उसके लेफ्ट में और राइट में दोनों साइड वैल्यूज आती है और 3.9 और 4.1 है. सो यू सी दैट एट x इक्वल टू 2 द वैल्यू ऑफ द फंक्शन इज इंडिटरमिनेट, बट टू द लेफ्ट ऑफ 2 एंड टू द राइट ऑफ दैट पॉइंट ऑन द ऑन टू बोथ द साइड्स द वैल्यू ऑफ फंक्शन एट x इक्वल टू 2 वाज नॉट डिफाइंड, बट ऑन बोथ द साइड्स मींस टू द लेफ्ट एंड टू द right, just near points, near to the point 2, f of 1.9 and f of 2.1 both are defined and the values are given found at 3.9 and 4.1. Now I come to more closer to the point x equal to 2, and I have taken a point 1.99. 1.9 was far from x equal to 2, 1.99 is much closer to 2. सो मैं और थोड़ा सा पास में आता हूँ, 1.99 मैंने लिया, और अगर आप 1.99 लेंगे और उस पर वैल्यू फाइंड करने की कोशिश करेंगे, तो 1.99 पे वैल्यू निकलेगी आपकी, 1.99 पे जो वैल्यू आएगी वो 3.99 होगी. सिमिलरली अगर अपन राइट साइड में जाएंगे थोड़ा सा इधर चल करके, और 2.1 था पहले, अब और नजदीक आए 2.01 पे आ जाते हैं. 2.01 पे हम देखेंगे, 2.01 पर भी वैल्यू आती है, 1.99 पे वैल्यू
8.99, और जब अपन 2.1 पे जाते हैं तो 2.1 पर वैल्यू 2.01 पर 2.01 पर वैल्यू आती है 4.01। मैं और नजदीक आऊं लेफ्ट साइड से 1.999, मतलब दो 2 के बहुत नजदीक आ गया मैं x इक्वल टू 2 पर थे उससे बहुत पास में आया, वैल्यू हो गई 3.999। आप कैलकुलेट करेंगे तो निकल जाएगी f ऑफ 2.001 राइट साइड से और पास में आए तो पास में आने के बाद में वैल्यू 4.001। मैं इसकी टेबल बनाने की कोशिश करता हूं, आप देखो तो समझने की कोशिश करो कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। x इक्वल टू 2 पे जहां बात कर रहे थे वहां पे तो वैल्यू फाइंड करना पॉसिबल ही नहीं था, इंडिटरमिनेट हो रहा था, लेकिन उसके राइट और लेफ्ट में दोनों साइड में वैल्यूज निकलती हैं। कैसे है देखो, यहां पे मैं x की वैल्यूज लिखता हूं, यहां पे fx लिखता हूं, x एंड fx एट x इक्वल टू 2, 2 पे जो वैल्यू थी दैट वाज 0, 0 मींस इंडिटरमिनेट। 2 के थोड़ा सा लेफ्ट में मैंने 1.9 पे अप्रोच किया, अगर मैं 1.9 पे वैल्यू देखता हूं तो ये वैल्यू है 3.9। ऐसे ही मैं 2 से थोड़ा सा राइट में अप्रोच करता हूं और मैं 2.1 पे जाता हूं, 2.1 पे जो वैल्यू है वो है 4.1, दोनों साइड से वैल्यू निकलती है और पास आते हैं। ये वैल्यू हो जाती है 3.9। उधर से और पास आते हैं राइट साइड से और 2.01 करते हैं तो वैल्यू हो जाएगी 4.01। और पास में चले 1.99 से और पास में जाए 1.999 करें तो वैल्यू होगी 3.999। और उधर से भी और पास में आए थोड़ा सा और 2 के पास में आए तो होगा 2.001 ले लेता हूँ मैं पॉइंट, तो वैल्यू आती है 4.001। अब आप देखो ध्यान से, एक्चुअली क्या हो रहा है, पर्टिकुलर जो पॉइंट था 2 पे वैल्यू फाइंड करना पॉसिबल नहीं था और ये था इंडिटरमिनेट। एट x इक्वल टू 2 द वैल्यू ऑफ द फंक्शन वाज इंडिटरमिनेट, लेकिन 2 के हम जितना नजदीक आ रहे हैं, जैसे जैसे मैं लेफ्ट साइड से अप्रोच करता हूं, मैंने लेफ्ट पे कितना डिस्टेंस लिया था जहां पे पर्टिकुलर पॉइंट 2 था उससे मैं पॉइंट 1 की डिस्टेंस पे था पहले, जब मैं पॉइंट 1 की डिस्टेंस पे था तो वैल्यू कितनी थी पॉइंट 1 के डिस्टेंस में 1.9, और इधर भी 0.1 के डिस्टेंस पे जब मैं 2.1 पे था तो 2.1 पे जो वैल्यू थी वो थी 4.1। और पास में आए 0.1 की बजाय जो डिस्टेंस है उसको 0.01 कर दिया, और पास में आए तो वैल्यू 1.99, इधर से और पास में आए तो वैल्यू होगी 4.01, और पास में आए तो वैल्यू होगी 1.999, और इधर से वैल्यू होगी 3.99, and this is 3.99. From the right side, the value becomes 4.001. अगर हम दोनों साइड की वैल्यूज को देखेंगे तो इससे एक आइडिया मिलेगा कि मैं जैसे जैसे नजदीक आ रहा हूँ ये वैल्यू क्या हो रही है, लगभग ये 4 के पास पहुंच रही है। उधर से भी वैल्यू देखो 4.1 था, 4.01 हुआ, 4.001 हो गया, मीन्स उससे भी एक आइडिया लगता है कि जैसे जैसे और पास में आएंगे तो ये वैल्यू 4 के आसपास आएगी। तो मीन्स हम इधर से भी अप्रोच करें चाहे उधर से अप्रोच करें, राइट और लेफ्ट दोनों साइड से आने पर वैल्यू लगभग कहाँ थी 4 के पास, लेकिन ये एग्जैक्टली कभी भी 4 नहीं होगा। x इक्वल टू 2 पे ये वैल्यू कभी भी 4 नहीं होती, लेकिन एक आइडिया हो जाएगा मैं लेफ्ट साइड से राइट साइड से अप्रोच करने पर कि ये वैल्यू अगर होगी तो क्या होगी 4 आएगी। यही लिमिट है एक्चुअली, मीन्स ये वैल्यू कभी इसके लिए हो नहीं सकती। x इक्वल टू 2 पे फंक्शन की वैल्यू 4 कभी नहीं होगी, तो 4 उसके लिए एक लिमिट हो गया, मीन्स फंक्शन की जो वैल्यू है f ऑफ 2 दैट अप्रोचेस टू 4, f ऑफ x अप्रोचेस टू 4 एज x अप्रोचेस टू 2, मीन्स x इक्वल टू 2 पे, x इज नॉट इक्वल टू 2 बट x अप्रोचेस टू 2, वी से दिस दैट x टेंड्स टू 2 एंड fx टेंड्स टू 4। So fx approaches to 4 and x approaches to 2 means x is not exactly equal to 2 and fx is also not exactly equal to 4. So as x tends to 2 or x approaches to 2, the value of the function approaches to 4 means fx is not exactly 4. That means 4 is the limit of the function fx at x equal to 2. So this is the formal approach. मैं आपको एक बिल्कुल एक ऐसा एग्जांपल लेकर के मैं बात करता हूँ जो जनरली होता है, मीन्स हमने एक ये प्रैक्टिकल एक चीज़ है, मैं इसे बात करता हूँ। मैंने आपको पहले कहा था कि मैं आज इसमें एक फॉर्मल डेफिनेशन नहीं ले रहा हूँ, केवल इनफॉर्मल अप्रोच की बात करूँगा। मैं सारी वही चीज़ें डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि इस टॉपिक को बड़ा अजीब सा मान रखा है लोगों ने कि भाई ये
डिफिकल्ट है, समझ में नहीं आता, लिमिट की डेफिनेशन समझ में नहीं आती. एग्जैक्टली लिमिट क्या है, क्यों निकालते हैं, मैं उसकी बात कर रहा हूँ. मैंने पहले बोला मैं फॉर्मल डेफिनेशन की बात नहीं कर रहा हूँ. ऐसे बात करता हूँ, सपोज ये कोई स्टेट है, इस स्टेट में यहाँ पे कुछ शॉप्स हैं. जनरली ऐसा होता है कि रोड के साइड में स्टेट पे शॉप्स होती हैं, जैसे यहाँ पे एक शॉप होगी, ये थोड़ी सी बड़ी शॉप होगी, यहाँ कुछ खाली जगह होगी, फिर एक शॉप होगी, यहाँ एक प्लाट हो गया खाली. मैं जनरली बिल्कुल बेसिक कोई बात कर रहा हूँ जैसा होता है एक्चुअल में. ये हो गया, यहाँ पे एक ये शॉप हो गई, ये हो गई, ऐसे कुछ भी है. अब सपोज करो कोई एक पर्सन यहाँ से कोई अप्रोच करता है, सपोज कोई भी है, एक आदमी है और वो यहाँ से अप्रोच करता है, कोई भी पर्सन. ये आदमी जब यहाँ से अप्रोच करेगा, ये एक्स कोई भी पर्सन है, एंड दिस पर्सन एक्स अप्रोचेस टू ए शॉप. जब ये रोड पे से अप्रोच करता है तो एक्चुअल में क्या होगा, ये यहाँ से जाएगा और सीधा इस शॉप पे जाकर शॉपिंग करके आ जाएगा. अब एक्चुअल में क्या है, एक प्रैक्टिकल बात करें, मान लीजिए शॉप किसी ने यहाँ से यहाँ तक इस रोड को ब्लॉक कर रखा है. कई बार जैसे रोड पे कोई वर्क चल रहा है और उसको यहाँ पे उसकी खुदाई हो गई, बिल्कुल मतलब नॉर्मल चीज़ कोई बात करेंगे जैसे जनरली होता है, क्योंकि मैं इसको साइकोलॉजिकल उसी चीज़ पे लेकर के आया हूँ ताकि आपको पता चले कि है क्या एक्चुअल में लिमिट. आप सपोज करो ये पर्सन यहाँ से अप्रोच करता है, ये कोई भी आदमी है, ये एक्स यहाँ से अप्रोच करता है, ये रोड यहाँ से इसको खोद दिया गया और खोदने के बाद में डायरेक्ट यहाँ से अप्रोच नहीं कर सकता. अब क्या होगा, जब यहाँ से इसको रास्ता नहीं मिलेगा तो आदमी क्या करता है, या तो थोड़ा सा राइट में जाएगा या थोड़ा सा लेफ्ट में जाएगा. अब क्या होगा, ये लेफ्ट और राइट जाने वाला भी जो सिस्टम है उसमें ऐसा नहीं कि यहाँ से एक किलोमीटर दूर जाएगा घूम कर कैसे आएगा, नहीं. ये बिल्कुल साइकोलॉजिकली आप प्रैक्टिकली सोच करके देखो क्या करेगा. तो एक्चुअली क्या होगा, ये इसके राइट में भी जाएगा या लेफ्ट में, दोनों में से किधर भी जा सकता है, क्योंकि ज्यादा लंबा चौड़ा इस यहाँ से वो नहीं है, ये छोटा सा गैप है, इसमें से वो डायरेक्टली अप्रोच नहीं कर सकता. तो क्या करेगा, थोड़ा सा राइट में या थोड़ा सा लेफ्ट में जाएगा. अब क्या है, ये जो राइट टू लेफ्ट वाला जो डिस्टेंस है ये भी बहुत लंबा चौड़ा नहीं होगा. प्रैक्टिकली आदमी क्या करता है, जितना पास से हो सके उतना पास से गुजरता है, तो वो उतनी दूर भी नहीं जाएगा, वो इसके पास से थोड़ा सा डिस्टेंस या तो इधर जाएगा या थोड़ा सा डिस्टेंस इधर जाएगा, लेफ्ट में राइट में से अप्रोच करेगा. अब सोचो एक चीज सोच करके देखो, अगर वो राइट से अप्रोच करता है और वो इस वाले दुकान पे पहुंचता है, कुछ भी है, सपोज कीजिए यहाँ पे वुडलैंड का शोरूम है, तो अगर ये वुडलैंड के शोरूम पे पहुंचता है और ये लेफ्ट साइड से भी अप्रोच करे तभी भी ये उसी वुडलैंड के शोरूम पे पहुंचता है. तो आप प्रैक्टिकली सोच करके देखो कि अगर राइट से भी वुडलैंड के शोरूम पे जाता है, लेफ्ट से भी वुडलैंड के शोरूम पे जाता है, तो अगर ये यहाँ से ये रास्ता खुदा हुआ नहीं होता, यहाँ से डायरेक्ट अप्रोच कर सकता हो तो कहाँ जाता, तभी भी उसी शोरूम पे जाता ना, लेकिन एग्जैक्टली किस जगह से नहीं जा सकता. यही कुछ कुछ चीज लिमिट में है. होता क्या है, पर्टिकुलर पॉइंट पर फंक्शन की फंक्शन डिफाइन नहीं होता, उसकी वैल्यू डिफाइन नहीं होती. जैसे मैंने बात की कि x इक्वल टू 2 पे वैल्यू डिफाइन नहीं है, तो हम उसके थोड़ा सा लेफ्ट से थोड़ा सा राइट से अप्रोच करते हैं. अब ये जो लेफ्ट या राइट की जो डिस्टेंस है, मान लीजिए सपोज उसने h डिस्टेंस राइट में या लेफ्ट में अप्रोच किया, h डिस्टेंस पे, ये h भी जो है, इस h डिस्टेंस को भी आदमी मिनिमम करने की कोशिश करता है. एक प्रैक्टिकल बात बताता हूँ आपको, जैसे मान लो रोड ऐसे खुदा हुआ, आपने कभी देखा हो जैसे रोड खुदा रहता है, आदमी उस पर चलता है, शाम तक अगर रास्ता खुदा रहे तो पता उसमें क्या होता है, एक्चुअली मैं आदमी जो साइड में से जाता है शाम तक होते होते उसमें क्या, उसके ऊपर से जो मिट्टी, जैसे खुदाई करने के बाद में मिट्टी डाल देता हूँ, उस मिट्टी के ऊपर से रास्ता बन जाता है. मतलब बिल्कुल एक प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ मैं आपको, इसको समझने में मजा आएगा लिमिट को, लिमिट इस तरह समझोगे तो. क्योंकि होता क्या, आपने प्रैक्टिकली देखा होगा, होता क्या हमारे यहाँ साइकोलॉजी है आदमी की, तो साइकोलॉजिकली वो क्या करता है, उस गड्ढे में भी झांकने की कोशिश करता है कि एक्चुअली में वहाँ क्या चल रहा है. तो उसके लिए क्या होता है, आदमी जितना पॉसिबल हो सके इसके पास से गुजरेगा. तो अपन मैं उसी बात को कह रहा हूँ कि ये जो एच डिस्टेंस है इसको भी मिनिमाइज करेंगे. मैंने x इक्वल टू 2 पे बात की थी, 2 से पहले वो डिस्टेंस कितनी थी, 0.1 का डिस्टेंस थी, उस डिस्टेंस को मैंने और कम किया और कम करने के बाद में वो डिस्टेंस हो गया 0.01, उसको मैंने फिर और कम किया और मैंने और कम करके इस डिस्टेंस को कर दिया 0.001, मीन्स मैं इसके बहुत ज़्यादा पास में आ गया. सेम वही चीज़ मैंने यहाँ की, यहाँ तक भी 0.1 का डिस्टेंस था, फिर 0.01 का डिस्टेंस हो गया, 0.001 का डिस्टेंस हो गया, तो बिल्कुल जितना इसके पास में आ सकता है उतना पास में आकर के हमने अप्रोच किया. और अप्रोच करने के बाद में हमने देखा कि लेफ्ट साइड में भी और राइट साइड में दोनों तरफ से वैल्यू मिलती है, और अगर दोनों तरफ से वैल्यू सेम मिलती है, क्योंकि 3.999 विच इज इक्वल टू 4 एंड 4.001 विच इज ऑल्सो इक्वल टू 4, तो दोनों तरफ से मुझे दिख रहा है कि अप्रोच हो रहा है 4 पे. तो
तो एग्जैक्टली फोर तो नहीं हो रहा है, लेकिन ये फोर के पास अप्रोच करता है दोनों साइड से. सो फोर जो है कभी होगा नहीं, लेकिन वो उसके लिए लिमिट होगी. तो यही इनफॉर्मल अप्रोच है लिमिट के लिए. तो एक्चुअली में क्या हो रहा है, एक्स एफ एक्स कोई फंक्शन है और एक्स के किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर हम उसकी वैल्यू फाइंड करने की कोशिश करते हैं. कहीं पर एफ एक्स कोई फंक्शन है और मैं एक्स इक्वल टू ए, इस पर मैं उसकी वैल्यू फाइंड करने की कोशिश करता हूँ. सो एट एक्स इक्वल टू ए एफ एक्स इज इंडिटरमिनेट, एफ एक्स इज इंडिटरमिनेट. सो वी ट्राई टू फाइंड द वैल्यू ऑफ एफ एक्स एट एक्स इक्वल टू ए माइनस एच और एट एक्स इक्वल टू ए प्लस एच. ए माइनस एच मीन्स लेफ्ट टू ए और ए प्लस एच इज राइट टू ए. मीन्स एच डिस्टेंस फ्रॉम ए टू द लेफ्ट टू ए एंड एच डिस्टेंस टू राइट टू ए. सो एफ ऑफ ए माइनस एच एंड एफ ऑफ ए प्लस एच, वी फाइंड बोथ द वैल्यूज ऑफ एफ ऑफ ए प्लस एच एंड एफ ऑफ ए माइनस एच. एंड ऑल्सो वी फाइंड वन थिंग दैट एच शुड बी मिनिमाइज. मीन्स मैंने अभी बोला कि वो जो एच डिस्टेंस है उसको भी कम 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 करते हुए लेकर के आएंगे, और एच को इतना कम करेंगे कि वो एग्जैक्टली जीरो तो नहीं हो लेकिन जीरो के बिल्कुल पास पहुंच जाए. मीन्स एफ ऑफ ए माइनस एच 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 टेंड्स टू जीरो, एच टेंड्स टू जीरो एंड दिस ऑल्सो एच एच टेंड्स टू जीरो. एच टेंड्स टू जीरो दिस इज रिटन एज एच एंड एरो जीरो. This arrow shows tends to. This is tends to tends to. So h tends to 0 is written as h. This arrow and 0. So value of f of a minus h at h tends to 0. So we write it as f of a minus h at h tends to 0. So this pe jo value aayegi that will be called the left hand limit, and the value of f of a plus h at h tends to 0, this will be called right hand limit. So f of a minus h at h tends to 0, so we write it as limit at h tends to 0 f of a minus h, and this will be called limit of f a plus h at h tends to 0. And if both the things are equal, value of f a minus h at h tends to 0 equals to value of f a plus h at h tends to 0, if both are equal, then we say that the limit of the function at x equal to a exists. So limit of the function at x equal to a exists if left hand limit and right hand limit, these both the limits are equal, means at f of a minus h at h tends to 0 and f of a plus h at h tends to 0 both are equal, this is called left hand limit. Left hand limit. And this is called the right hand limit. In short, you can say LHL and this can be RHL. So this is the informal approach to limit. I'm not going to formal approach. In the next lecture, I will discuss about the formal approach of the limit. So limit particular है क्या, किस point पे कैसे limit निकलती है, वो चीज़ मैंने यहाँ पर discuss की. कोई particular function होता है जब वो किसी point पर उसकी value indeterminate हो जाती है, तब हम उसके लेफ्ट में राइट में थोड़ा सा अप्रोच करते हैं, नियरेस्ट पॉइंट पर आने की कोशिश करते हैं. अगर वो दोनों साइड से इक्वल आए तो हम बोलते हैं कि लिमिट एग्जिस्ट करती है. दैट्स ऑल. थैंक यू.